आज भी अगर आप कहीं बाहर निकल रहे हो और कोई छींक दे निकलने से पहले, तो फिर आपको वापस जाने को कहा जाता है और ये कहा जाता है कि आपका काम जो है अब तो रुक गया। मगर ऐसा क्यों होता था? आइए इसके पीछे का साइंटिफिक रीजन जो है वो जानते हैं। पुराने जमाने में ऐसा माना जाता था कि अगर किसी ने आपके सामने छींक दिया, स्पेशली कहीं जाने से पहले, तो आप उनके जर्म्स जो है वो अपने अंदर तो ले ही लेंगे, साथ ही साथ इन जर्म्स को और भी लोगों को, जो ट्रैवलर्स जिनसे आप मिलेंगे, उन्हें भी दे देंगे। क्योंकि पुराने जमाने में डॉक्टर्स जो हैं वो इतने ज्यादा अवेलेबल नहीं होते थे, तो इस वजह से इस छींकने को बुरा माना जाता था, क्योंकि इससे जर्म्स और बीमारियां फैलने का डर और भी बाकी लोगों के साथ रहा करता था।